तो है दोस्तों, मैं आप लोगों को सुबह सुबह का अपडेट दे रही हूँ। देखिए, मैं टहलने आई हूँ अपने यहाँ चौक का तस्वीर आप लोगों को भेज रही हूँ। देखिए, कुत्ते भूख रहे हैं मुझे देखते हुए। तो है दोस्तों, हमारे यहाँ का चौक कैसा लगा, ये कहाँ का चौक है, आप लोग कमेंट करिए। हमें आप लोग अपना कीमती समय निकाल कर प्यार दुलार दीजिए, हमें भी आगे बढ़ाइए प्लीज़। बहुत मेहनत से चोरी चोरी वीडियो बनाती हूँ, छुप छुपा के आती हूँ, तो बना के आप लोगों को भेजती हूँ। मैं आप लोगों को 2 लाइन की तो है दोस्तों, देखिए मैं अपने यहाँ